कल मैं गई मार्केट शॉपिंग के लिए, तो दुकान वाले को मैंने बोला भाई अच्छी अच्छी साड़ियाँ दिखाओ, रेंज बता दिया। तो वो उस रेंज की साड़ियाँ निकालने लगा। पता नहीं क्यों बार बार तोता कलर दिखा रहा था, तोता कलर दिखा रहा था। मैंने बोला देखो भाई हर कलर चलेगा, तोता कलर नहीं चलेगा, तोता कलर नहीं चाहिए मुझे। फिर वो मेरी तरफ देख के हंस के बोला मैम आपने तोता कलर ही पहना हुआ।